हेलो फ्रेंड्स, शार्प प्रो ऑडियो एम्पलीफायर्स की दुनिया में आप सबका स्वागत है। हम लोगों ने इस बार ME9000 मेराकी ऑडियो और ST9004 ये दो नए एम्पलीफायर लेके ये कंपनी के साथ लॉन्च हुए। आप सब जानते हैं कि हमारा SX3000, SM3000, SM6000 और 4000 जो एम्पलीफायर्स है, आप लोगों की दुआओं से इंडिया मार्केट के अंदर सक्सेस हुआ है। फिर से हमने दो नए एम्पलीफायर लेके आए जिसका स्पेसिफिकेशन डिटेल्स आपको ऊपर दिए हुए नंबर में कॉल करने के बाद मिलेंगे। हमारे पास SM9000, SM10000 को बताना चाहता हूँ कि SM9000 जो इंडिया मार्केट के अंदर सबसे सूटेबल एम्पलीफायर, जिसकी प्राइसिंग इंडिया के सभी एम्पलीफायर से 15% लेस है। क्वालिटी एज गुड एज एनी बिग एम्पलीफायर। SM10000 21 इंची स्पीकर को चलाने के लिए सबसे बेस्ट एम्पलीफायर है। आप साउंड चेक कर सकते हैं, वेरी हैवी डैम्पिंग। 4000 हमारा पॉपुलर है, 6000 हमारा पॉपुलर है आप लोगों की दुआ से। तो फिर से मैं आप सबका स्वागत करता हूँ। ना